आज यूपी के 43 जिलों के लिए मौसम विभाग ने जारी किया बारिश का येलो अलर्ट। जानिए किन किन जिलों में हो सकती है तेज गरज के साथ भारी बारिश। खबर शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आप हमें कमेंट्स में बताएं कि आप हमारी खबरों को कौन से जिले से देख रहे हैं, ताकि हम आपको आपके जिले की मौसम की जानकारी दे पाएं। चलिए शुरू करते हैं आज की खबर। उत्तर प्रदेश के पूर्वी हिस्सों को छोड़कर पूरे राज्य में अब तक करीब औसतन बारिश हुई है। हालांकि पूर्वांचल में बारिश कम होने के कारण सूखे के हालात बन गए हैं। वहीं मौसम विभाग IMD ने राज्य के 43 जिलों में बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में वज्रपात की भी संभावना है। वहीं 2 जिलों आगरा और फिरोजाबाद में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग ने राज्य के बांदा, चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रयागराज, फतेहपुर, प्रतापगढ़, सोनभद्र, मिर्जापुर, चंदौली, वाराणसी, संत कबीर नगर, जौनपुर, फारुखाबाद, कन्नौज, कानपुर देहात, कानपुर शहर, उन्नाव, रायबरेली, अमेठी, गाजियाबाद, हापुड़, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, कासगंज, इटावा, आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, एटा, औरैया, अमरोहा, रामपुर, बरेली, संभल, बदायूं, जालौन, हमीरपुर, महोबा, झांसी और ललितपुर जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। विभाग ने इन जिलों में वज्रपात की भी चेतावनी जारी की है। इन जिलों में से आगरा और फतेहपुर के आसपास के इलाकों में भी भारी बारिश हो सकती है। लखनऊ में इस बार अच्छा बारिश हुई है। हालांकि शुक्रवार को राजधानी में बारिश की संभावना कम है, लेकिन पूरे दिन आसमान में बादल छाए रहने की संभावना है। वहीं बीते 2 दिनों की अपेक्षा यहाँ तापमान में भी कुछ बढ़ोतरी होगी। शुक्रवार को लखनऊ का उच्चतम तापमान 37 डिग्री और न्यूनतम तापमान 31 रहने की संभावना है। वाराणसी में इस बार औसत से काफी कम बारिश हुई है। यहाँ शुक्रवार को भी बारिश की संभावना नहीं है। हालांकि पूरे दिन आसमान में बादल दिखाई देंगे। जिले का उच्चतम तापमान 35 डिग्री और न्यूनतम तापमान 29 डिग्री रहने की संभावना है। यहाँ प्रदूषण का स्तर भी काफी अच्छा है। शुक्रवार की सुबह यहाँ का AQI 25 रिकॉर्ड किया गया है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारे मौसम की जानकारी पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में अपने जिले का नाम जरूर लिखें। नमस्कार।